पगानी जोंदा एचपी बारचेटा। इस कार ने तो मार्केट में एंट्री लेती भौकाल मचा दिया था। वजह थी इस कार का कलर और डिजाइन। इस कार ने अपनी अलग ही पहचान बनाई है। ये दुनिया की सबसे महंगी और खूबसूरत कार्स में से एक है। इस कार की कीमत 121 करोड़ रुपए है। इस कार की टॉप स्पीड 350 किलोमीटर पर आवर है। इस कार को बनाने में कार्बन की शीट का इस्तेमाल किया गया है। इस कार में 7.3 लीटर की दमदार AMG V12 इंजन लगा हुआ है। यह इंजन 700 PS का पावर जनरेट करता है, जो इसे सुपर कार बनाती है। अभी तक दुनिया में यह कार सिर्फ 140 कार ही बनाई गई है। इस कार का मालिक हॉर्सियो पगानी है।